क्या लाए भाई आज नए में? भाई लेकर आ गए ना अपन ने, स्ट्रेटनर का माल आ गया अपने पास के अंदर। एक नंबर क्वालिटी होने वाली है भाई, उसकी क्वालिटी चेक करो भाई। उसके बाद में अपन ने लेकर आ गया भाई नोवा का हेयर ड्राई, इसकी क्वालिटी एक नंबर होने वाली है भाई, चेक करो। कर्ली स्ट्रेटनर भी आ गया भाई अपने पास में, इसकी भी क्वालिटी एक नंबर होने वाली है, चेक करो। भाई अपन ने ट्रिमर भी लेकर आ गए भाई, एक ये है, एक ही आइटम होने वाला है भाई, और एक ही आइटम होने वाला है भाई। जल्द से जल्द ज़ारा कलेक्शन विजिट करो भाई।